बिल्ली होने का सबसे बड़ा फायदा यही है, कोई जिंदगी की टेंशन नहीं। खाओ पियो मौज मारो, मालिक को तंग करो जलील करो और आराम से दोबारा फिर से सो जाओ। आए हाय हाय हाय, हम थोड़ी ना काम करने पड़ते हैं, आराम से खाना वाना खाओ और सो जाओ, बस और कोई काम नहीं। बिल्ली होने का सबसे बड़ा फायदा यही है, कोई जिंदगी की टेंशन नहीं। खाओ पियो मौज मारो, मालिक को तंग करो जलील करो और आराम से दोबारा फिर से सो जाओ। आए हाय हाय हाय, हम थोड़ी ना काम करने पड़ते हैं, आराम से खाना वाना खाओ और सो जाओ, बस और कोई काम नहीं। बिल्ली होने का सबसे बड़ा फायदा यही है, कोई जिंदगी की टेंशन नहीं। खाओ पियो मौज मारो, मालिक को तंग करो जलील करो और आराम से दोबारा फिर से सो जाओ। आए हाय हाय हाय,